الرحمن الرحیم تمام حضرات کا شکریہ اور السلام علیکم سب سے پہلے تو میں آپ سب لوگوں کا تہہ دل سے مشکور ہوں کہ اپنی مصروفیات میں سے ٹائم نکالا اور اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ کشمیر کا مسئلہ کسی کا ایک انفرادی نہیں بلکہ یہ ہماری پوری پاکستانی قوم کا ہے اور ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جو اس وقت مقبوضہ جموں کشمیر میں اپنی آزادی اور خود مختاری کی جنگ لڑ رہے ہیں آج کے موقع کے مناسبت سے میرے پاس تین پیغامات ہیں سب سے پہلے میں پڑھ کے سناتا ہوں جو پیغام ہے وہ صدر مملکت اسلامی جمہوریہ پاکستان پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کی طرف سے Today marks the completion of five years of India's latest campaign to consolidate its illegal occupation of Jammu and Kashmir. On this day, 5 years ago, India took a number of unilateral and unlawful steps in Indian illegally occupied Jammu and Kashmir to undermine its internationally recognized disputed status. The continued presence of hundreds of thousands of Indian troops has turned IIOJK into one of the most heavily militarized zones in the world. The gross human rights violations in IIOJK have been documented extensively and condemned globally. India's actions since 5th August 2019 demonstrate complete disregard for international law, the aspirations of Kashmiri people and the UN Security Council resolutions. India would not succeed in suppressing the just struggle of the people of IIOJK through domestic legislation and judicial verdicts. This is what we have done with the article and abrogate kiye aur phir usko Indian Supreme Court ne upheld bhi kiya. یہ پیغام ہے وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان کی طرف سے The people and government of Pakistan are observing the Youm-e-Istehsal today. This somber occasion reminds us of the grave consequences of India's illegal actions of 5th August 2019 vis-a-vis Indian illegally occupied Jammu and Kashmir. On 5th of August 2019, India took a series of steps to consolidate its occupation of IIOJK. Ever since, India has been trying to convince the world that Jammu and Kashmir is an integral part of its territory. However, international law, historical facts, moral principles, and the situation on the ground deny India's baseless claims. Today, in IIOJK, efforts are being made to silence the genuine leadership of Kashmiri people and muzzle the media. The number of political prisoners remains in thousands, while 14 political organizations have been outlawed. Harassment of innocent people, arbitrary detentions, and the so-called cordon and search operations have become a matter of routine. The Indian forces are operating with impunity, according to them, under different draconian law. History has proven time and again that durable peace in South Asia remains contingent upon the settlement of Jammu and Kashmir dispute. In the interest of lasting peace and security in South Asia, India must move from dispute denial to dispute resolution. The international community must urge India to halt its human rights violations in IIOJK, reverse its unilateral and illegal actions of 5th August 2019, repeal the draconian laws and implement the UN Security Council resolutions on Jammu and Kashmir. Pakistan will continue to extend its moral, political, diplomatic support to the Kashmiri people until the realization of their right to self-determination. تیسرا پیغام ہے میرے پاس جناب ڈپٹی پرائم منسٹر اور فورن منسٹر آف پاکستان کی طرف سے The Jammu and Kashmir dispute is one of the oldest unresolved international disputes.
It has been on the agenda of the UN Security Council since 1948. The UN Security Council resolutions on Jammu and Kashmir affirm the rights of the Kashmiri people to self-determination. Unfortunately, these resolutions have not been implemented despite lapse of over 7 decades. In the last 77 years, India has tried different methods to perpetuate its illegal rule on Jammu and Kashmir. However, an intensified campaign to Indianize Kashmir and transform Kashmiris into a disempowered community in their own land has been in full swing since 5th August 2019. India is also denying the Kashmiri people their fundamental rights and freedoms. To crush dissent, the Indian authorities have created an environment of fear and intimidation in IIOJK, with the number of political prisoners being in thousands. The UN human rights machinery and a large number of independent observers have already expressed concerns about different facets of the dismal human rights situation in IIOJK. For its part, Pakistan will continue all possible support to the people of IIOJK for the fullest realization of their legitimate rights. There is no doubt that durable peace and stability in South Asia can be achieved only through peaceful resolution of the Jammu and Kashmir dispute in accordance with the UN Security Council resolutions and the wishes of Kashmiri people. Youm-e-Istehsal, हम ये कहें कि जी 5 अगस्त 2019 से शुरू हुआ है तो शायद ये ठीक नहीं है. कश्मीरी का जो मकबूजा कश्मीर में है उनका इस्तेहसाल तो 1948 से ही शुरू हो गया था, जब इंडिया ख़ुद सिक्योरिटी काउंसिल में ये मसला लेके गया और पंडित नेहरू ने भी ये कहा कि जी मैं यहाँ पे कराऊंगा अपना, वो क्या कहते हैं, इस्तेहसाल राय, और अपने वादे से पता नहीं मुकर गया या उसको वक्त नहीं मिला. लेकिन जितने भी आप देख लीजिए कि उसके बाद से हर आने वाले दिन ने कश्मीर के लोगों के लिए मुश्किलात में इजाफा किया है, और ख़ासकर ये जो अभी इस वक्त करंट रेजीम है, ये सरकार नरेंद्र मोदी की बीजेपी, इनका जो अपना एक है वो हिंदुत्व का एक प्रचार करते हैं, उसके साथ इन्होंने ये जो आइन के आर्टिकल्स हैं इनको एब्रोगेट करना बिल्कुल एक मकसद था, और वो ये था कि जो पार्टीशन है वो आपको पता है कि इस बुनियाद में हुई थी कि वो इलाके जहां मुसलमान अक्सरियत में हैं वो पाकिस्तान का हिस्सा बनेंगे, और कश्मीर क्योंकि एक अक्सरीती मुसलमान खिता है, उन्होंने ये किया कि ये आर्टिकल एब्रोगेट करने के बाद जो स्पेशल स्टेटस था कश्मीर का वो ख़त्म किया, और इधर उधर से सारे जहां से जो लोग शायद इनके पास कहीं घर बार भी नहीं था उनको सरकार ने फंडिंग भी की, और बेतहाशा लोगों को ज़मीनें और जायदादें खरीदने का मौका भी दिया, और उनके डोमिसाइल भी बनाए, जिनका नंबर अब बहुत ज़्यादा हो गया है. मकसद सिर्फ ये है कि कल अगर कहीं बात हो, कहीं केस सामने प्रेजेंट किया जाए, तो वो ये बात बता सकें कि कश्मीर में मुसलमान अक्सरियत में नहीं है. और यही ये एक तो सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस की खिलाफ वर्जी है, और साथ ही ये जो 4th जिनीवा कन्वेंशन है उसकी भी खिलाफ वर्जी है, और इंडिया ने इन सारी चीज़ों को बराए ताक रखा, और ये क्योंकि एक्सट्रीमिस्ट किस्म की रेजीम है जो अनफॉर्चुनेटली हमारे पड़ोस में इस वक्त चल रहे हैं, और इंडिया जो है वो हिंदू है, और हालांकि पहले तो अपने आप को सेकुलर कहते थे लेकिन शायद अब उसने इसको भी वो भूल चुका है, और जितने भी ज़्यादा मुजालिम उनसे हो सकते हैं वो किए जा रहे हैं. मैं अपनी पूरी पाकिस्तानी कौम की तरफ से और मेरे जितने यहाँ पे भाई बैठे हुए हैं, मैं पूरे यकीन और वसूख के साथ अपने जितने भी मकबूजा कश्मीर में अपने बहन भाई और ख़ासकर वो लोग जो इस वक्त ये आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं उनको सलूट पेश करता हूँ कि उन्होंने जितनी जुआ मर्दी और जिस बहादुरी के साथ
इस सारे जुल्म व सितम को बर्दाश्त किया। और ख़ासकर जब आपको याद होगी कि ये कर्फ्यू जब इन्होंने लगाया है और अभी राणा साहब ने फैक्ट्स भी बयान किए, कितना टाइम गुजर गया और बीच में 2-2.5 साल तो बड़ी मुश्किल के थे, जब कोविड के दिन थे और उन्होंने कोई चीज़ इतना इंसानी हकूक की कहीं पे कोई बंदा थोड़ी सी पासदारी करता है बिल्कुल भी नहीं की, और लोगों को, बूढ़े लोगों को, बच्चों को दवाइयों की बड़ी मुश्किल पैदा हुई। जो UNHCR की रिपोर्ट है 2019 की, उसमें भी आप देख रहे हैं कि ये नहीं कि खाली पाकिस्तान ही इसकी बात कर रहा है, इंटरनेशनल मीडिया पे ऑब्जर्वर्स, एक तो सबसे पहले आप लोगों को भी पता होगा इस बात का कि इंडिया तो इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स को मकबूजा कश्मीर में जाने की इजाज़त ही नहीं देता। उन्होंने हमारे ऊपर भी ये थोड़ा सा डालने की कोशिश की, और मुझे याद है मैं तो इस्लामाबाद में ही था, हमने जितने सफारत खाने थे और ख़ासकर क्योंकि ह्यूमन राइट्स के ऊपर जो यूरोपियन कंट्रीज हैं वो ज़रा ज़्यादा हमारे ऊपर ज़रा सा कोई बात हो तो बहुत उसको प्रचार करते, हाईलाइट करते हैं, हम तमाम लोगों को लेके गए थे कश्मीर में भी, और जो उसने फ्लैग फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भी किया था वो ड्रामा वो भी, और फिर उसके बाद जो पाकिस्तान ने उसको सबक सिखाया वो भी आप सब लोगों को याद है। तो लेकिन उनकी तरफ से कश्मीरियों के ऊपर जुल्म व सितम का सिलसिला रुका नहीं, और लेकिन मुझे यकीन है जैसे मेरे भाई जावेद अकबाल ने कहा कि नाउम्मीद नहीं है, इंशाअल्लाह ताला मुझे पूरा यकीन है कि कश्मीर एक दिन आज़ाद होगा, और इंशाअल्लाह ताला जैसे कायद आज़म ने कहा था कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है और रहेगा और इंशाअल्लाह ताला ज़रूर बनेगा। मैं कश्मीर के जितने मकबूजा कश्मीर में मेरे बहन भाई हैं जो इस आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं, मैं उनको भी ये एक पैगाम देता हूँ कि जिस तरह उनके दिलों में पाकिस्तान और पाकिस्तानी लोग धड़कते हैं, इसी तरह कश्मीर के लोगों के लिए भी पाकिस्तानियों के दिल उसी तरह ही धड़कते हैं। इंटरनेशनल कम्युनिटी को इसमें कोई शक नहीं कि ये बात हमें पुरजोर तरीके से कहने की ज़रूरत है, और ख़ासकर सबसे पहले तो ये कि वहाँ से कर्फ्यू उठाया जाए, जो इंसानी हकूक़ की पामाली की जा रही है वो बंद की जाए, जो आइन के आर्टिकल थे जिसकी वजह से कश्मीर का स्पेशल स्टेटस था उसको वापस बहाल किया जाए, और जो सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस हैं उनकी रोशनी में जो कश्मीरियों का पूरा हक है, और पूरी दुनिया में ये हर जगह पे जब निज़ाम नाफिज हो सकता है या इसकी बात की जा सकती है तो व्हेन इट कम्स टू कश्मीर तो क्यों नहीं, हमें भी इसी तरह अपने इनफरादी और इज्तमाई हैसियत में जहाँ भी हो, आप लोग माशाल्लाह बड़े अरसे से यहाँ कुवैत में रह रहे हैं, और मैं आपको एक बात बता दूँ कि कुवैत गवर्नमेंट ने हमेशा पाकिस्तान की जब कश्मीर में इंसानी हकूक की पामाली की बात हुई है तो गवर्नमेंट ऑफ कुवैत हैज ऑलवेज सपोर्टेड पाकिस्तान, जिसके ऊपर हम इनके शुक्रगुजार हैं, और ये यकीन है कि जो इंटरनेशनल फोरम कोई भी हो, वो OIC हो या UN जनरल असम्बली हो या सिक्योरिटी काउंसिल हो, जहाँ पे भी ये मामला उठाया जाता है या इसके ऊपर डिबेट की जाती है तो कुवैत की गवर्नमेंट ने पाकिस्तान का साथ दिया है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो वोट देते हैं लेकिन जब क्रंच टाइम आता है तो इसको एक बायलैटरल इशू कह के तो साइडलाइन पे अपने आप को कर लेते हैं, लेकिन ह्यूमन राइट्स वायलेशन की जब बात होती है तो कुवैत ने हमेशा पाकिस्तान को सपोर्ट किया, जिसके लिए हम हुकूमत कुवैत के तहे दिल से मशहूर हैं। और मेरी आप सब लोगों से भी रिक्वेस्ट होगी कि जहाँ पे भी मौका मिले, आपकी किसी जगह पे इंटरेक्शन हो तो ज़रूर ये थोड़ा सा बात इस तरह हो जाती है कि ये तकरीर करना और डिफरेंट ओकेजन्स के ऊपर, वो भले 5 फरवरी हो या अब ये 5 अगस्त है और या अक्टूबर का 27 अक्टूबर जो ब्लैक डे हम मनाते हैं,
शायद किसी हद तक हमारे अंदर कोई एक रिवाइवल की कैफियत तो ले आता है, लेकिन अगर एक जो मकबूजा कश्मीर में एक फैमिली रह रही है या एक जवान जो वहाँ पे आज़ादी की जंग लड़ रहा है उसको इससे कितनी तसल्ली होती है, क्या हमारी बातों से उसके लिए कुछ है, ये है फूड फॉर थॉट? शायद नहीं। मैं अगर अपने आप से पूछूं तो नहीं। अमली कदम उठाने की ज़रूरत है और वो उसी वक्त होगा कि जब जो टॉप लेवल है जो यूएन जनरल असेंबली है वहाँ पे, क्योंकि उसकी करारदादें, ये सबसे लंबा एक डिस्प्यूट है या रेजोल्यूशन है जो टेबल पे पड़ा हुआ है अनरिजॉल्व्ड अक्वामे में तिजा, इसलिए अक्वामे आलम के लिए भी मेरे ख्याल में तो एक ये शर्मिंदगी की बात है कि एक मसला जो उस वक्त जिसके लिए रेजोल्यूशंस पास की गई और आज तक उसको ये इम्प्लीमेंट नहीं करा सके। तो यही हम इंटरनेशनल कम्युनिटी से भी अर्ज करते हैं कि इससे ज़्यादा पाकिस्तान का या खासकर जो हमारे मकबूजा कश्मीर में हमारे कश्मीरी भाई बहन हैं उनसे इससे ज़्यादा इम्तहान ना लिया जाए और जो अवामी मुतहदा की करारदादें हैं उनको इम्प्लीमेंट किया जाए और कश्मीरियों को उनका हक खुद इरादियत दिया जाए। और मैं एक दफ़ा फिर पाकिस्तान एम्बेसी की तरफ से और अपनी ज़ाती हैसियत में भी आप सब लोगों का मशहूर हूँ और जितनी ज़्यादा मैंने अभी अपने भाइयों ने ख्याल का इजहार किया यकीन मानिए कि चाह रहे हो, लेकिन उनको गुजारे टाइम की थोड़ी हमें ख्याल रखना पड़ता है। तो ये शो करता है कि हम लोग कश्मीर को ऐसे कोई नॉन सीरियस नहीं लेते या खाली एक आज नशिस्त रख ली, बैठ के बातचीत कर ली और ख़त्म कर दिया। और पाकिस्तान ने हमेशा जहाँ पे भी बात हुई, हुकूमतें बहुत सारी बदली हैं, लेकिन एक बात पूरे वसूख के साथ मैं आपको कह रहा हूँ कि कभी भी जब बात कश्मीर की हुई है वहाँ पे ये नहीं देखा गया कि पिछली गवर्नमेंट की पॉलिसी क्या थी, वो देखा गया कि जो बेस्ट हमारे उन भाइयों के लिए हो सकता है वो पाकिस्तान के लोग और पाकिस्तान की हुकूमत ने हमेशा वो पॉलिसी रखी है। और इंशाल्लाह ताला मुझे यकीन है कि एक दिन जैसे इनाम ने कहा कि ज़रूर इंशाल्लाह ताला वो सूरज तुलू होगा जब कश्मीर आज़ाद होगा और पाकिस्तान का हिस्सा होगा। पाकिस्तान पाइज़ाबाद।